हेलो बच्चों, आज हमारे पास टॉय जितने भी है सबको आज मैं जेसीबी से लोड करने वाला हूँ और सबको छुपा दूंगा आज। और आप लोग को खोजना है, क्या खोजना है? कारों को। ये है कि पुलिस कार, अमेजिंग। अरे वाह, चलो इसे पहले चला कर देखता हूँ, इसके बाद सब टॉयज को छुपाऊंगा। और आपको खोजना है, खोजने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। जितने भी टॉयज है सबको मैं छुपा दूंगा दोस्तों। आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर लेना। ओके चलो पीपी पीपी। अरे वाह क्या बात है, इस डंपर में सबको जितने भी टॉयज है सबको मैं आज लोड करने वाला हूँ। चलो देखते हैं कैसे लोड होगा। लोड करने के लिए मुझे क्या चाहिए, चलो ट्राई करते हैं। क्या चाहिए? मुझे चाहिए जेसीबी। ये तो छोटा जेसीबी है, इससे कैसे मैं टॉयज को उठाऊंगा? फिर भी ट्राई करके देखता हूँ क्या जाता है। अमेजिंग। अरे वाह, मेरे पास तो बड़ा वाला भी जेसीबी है, दोनों से आज मैं खिलौनों को छुपाऊंगा। अरे वाह, ये तो पहले से ही रेडी हो गया दोस्तों। इसका पहले देखता हूँ कितना सारा टायर है। अरे वाह, इसे उल्टा कर देख लिया, बहुत सारा टायर है। अरे वाह, चलो सबको मैं लोड करता हूँ जितनी भी टॉयज हैं। फिर छोटा वाला जेसीबी को लिखता हूँ। चलो। अरे वाह, ये डंपर को भी लिखना पड़ेगा ना। अमेजिंग। चलो इसमें लोड कर देता हूँ जेसीबी को। अरे वाह, ये तो छोटा वाला जेसीबी लोड हो गया। चलो अब इसमें लोड करता हूँ जितनी भी छुपी हुई खिलौनों है सबको निकालता हूँ। चलो सबको मैं छुपाने के लिए क्या करेंगे, चलो देखते हैं। अरे वाह, यहाँ लग रहा है क्या है ये तो फ़ोन है। चलो इसे यहाँ रखता हूँ। ये क्या है? ये बाइक है। चलो इसे यहाँ रखता हूँ। अरे वाह, ये क्या है? ये तो प्लेन है, इसे यहाँ रखता हूँ। अरे वाह बच्चों, इतना सारा टॉय जिसमें लोड हो गया। चलो सबको अनलोड करता हूँ। चलो पहले उसे उठाता हूँ और रोड में ले जाता हूँ। अरे वाह, ये तो पुलिस कार है, इसे भी यहाँ लोड कर देता हूँ। अरे वाह, ये तो बिल्ड बन गया भाई, अमेजिंग इंटरेस्टिंग। चलो अरे वाह नो, ये गिर गया बच्चों, क्या करूं? चलो फिर से तैयार करता हूं इसे। देखने के लिए सबको मैं छुपाना है ना आज। आपको खोजना है तो लाइक कर लीजिए वीडियो को। अरे वाह बच्चों, क्या बात है, अब नहीं गिरना। चलो। अरे नो, ये तो पोपट ही हो जा रहा है, क्या बात है। अरे वाह, इतना सारा नया कार है रावी, गिर के पोपट होके टूट नहीं जाना दोस्तों। अरे नो, ये कार नहीं गिरेगा। अब इसे रख देता हूँ नीचे, इससे पहले तैयार करता हूँ तैयार। चलो अब सबको मैं छुपाता हूँ। चलो इसे यहीं अनलोड कर देता हूँ, तो फिर जेसीबी से छुपा दूंगा सबको। चलो अनलोड हो जाओ। अरे वाह, ये तो अनलोड हो गया। ये फ़ोन क्या रह गया, ये तो भी अनलोड हो जाओ। अरे वाह, चलो इसे कॉल लगाता हूँ दोस्तों के पास सबको। हेलो दोस्तों, जितनी भी टॉय जो आपको खोजना है। अरे वाह, दोस्तों से बात कर लिया। चलो इसे यहाँ ही रखता हूँ और डंपर को फिर ले जाता हूँ, लोड करके लाऊंगा टॉयज को। चलो पे। अरे वाह, ये तो मुर्गी को भी लोड करता हूँ ना भाई, लेट किस बात की। चलो पे। चलो प्लेन को ले लो दोस्तों, प्लेन को भी ले लेना चाहिए, अच्छी बात है, मदद करनी चाहिए। चलो पी। अरे वाह, इसे अब यहाँ अनलोड कर देता हूँ। अरे वाह, चलो अनलोड हो जाओ। अरे वाह, ये तो अनलोड हो गया, पहले इसे चला कर देखता हूँ। अरे वाह, ये तो आवाज़ भी करता है बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अरे वाह बच्चों, इधर तो ट्रेन है, चलो इस प्लेन को चला कर देखता हूँ। नो, एक्सीडेंट हो जाएगी। ये क्या है? ये तो ट्रेन है, चलो इसे यहाँ रख देता हूँ। अमेजिंग। और चलो जेसीबी से दोस्तों सर जितना भी है खिलौना, चलो सबको खोजता हूँ। पिक। किधर जा रहा है? इधर कुछ है क्या? अरे वाह, इधर छुपा हुआ है जीप क्या बच्चों? अरे वाह, कितना नया है। चलो इसे किसमें लोड करूँ? अरे वहाँ और कुछ है क्या? अरे वाह।